पास्ता किसको नहीं पसंद, पर क्या आपको पता है कि हर एक पास्ता का अपना अलग अलग नाम है। मतलब जितने अलग अलग शेप उतने अलग अलग नाम, जिसमें से एक का नाम तो सभी जानते होंगे, मैकरोनी, और बाकी सभी को हम पास्ता ही बोलते हैं। और आपको यकीन नहीं होगा कि लगभग 350 टाइप के पास्ता होते हैं। वैसे टेस्ट तो लगभग सबका सेम ही होता है, लेकिन बनाने का तरीका कुछ कुछ का अलग। वैसे आपको कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है पास्ता बनाने का? मुझे तो देखो व्हाइट सॉस सबसे ज़्यादा पसंद है। और ये जो मैं अभी पास्ता यूज़ कर रहा हूँ, क्या आप इसका नाम बता सकते हैं? ये और मैक्रोनी तो बहुत ही आसानी से मिलता है बाजार में। गाइस मैंने इंग्रेडिएंट कमेंट सेक्शन में लिखा है, तो आप उधर जाके इसे चेक कर सकते हैं।